Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Today we'll be exploring a very important topic which is non-duality, or which is also called in Hindi Advait Mat, the principle of Advait or the principle of non-duality. Nowadays many people are talking about this principle, the principle of non-duality, all across the world by many masters like Rupert, Muji and so many other masters. Now we will see how this principle of non-duality can be explained with the or from the perspective of yogic science, because in yogic science we have a little different perspective from others. I'm not saying that others are wrong, okay, but we will be exploring this concept, this principle of non-duality from the yogic science perspective. And this principle of non-duality has been explained very extensively in many schools of spirituality like Vedanta. In Upanishad, there is a mantra which is like Tattvamasi. So Tattvamasi means I am that, or that is me. Means there is no difference between me and God, or God and me. So this is one perspective of explaining this principle of non-duality. Many other masters have a different view about non-duality, the principle of non-duality. They say that the sense of I, the sense of I or I is not different from the karmas or from the actions which the I does, right? Means the actor and the action are not two, they are one. It is one flow of energy. As you all know, there was a master, very renowned master, J. Krishnamurti. He used to say, and it is very very popular quote, he used to say that observer is the observed, means the one who is the observer of whatever he is observing, okay, it is not two, it is one, right? In other words, simply speaking, we can say that suppose I am angry, right? Now usually what happens, we separate ourselves, okay, from the actions that we have done or we are doing. We think that in a spiritual person, as a spiritual person, we think that I am a different entity from what I do. Suppose I am angry. Now Krishnamurti used to say that it is not that you have done something which is wrong or you are angry. No, you are the anger. Means anger and you is one and the same thing. It is one flow of energy, right? So in Hindi it is called karta and karma. So karta and karma is one flow of energy. Karta is not separate from the karmas. These are one. So this is another perspective of non-duality, right? They say there is no two, there is only one, one flow of energy. Or you can say that the actor is the essence of all the actions he does or she does. So this is the second perspective of looking at the principle of non-duality. Like this, there are many other perspectives also. Now we will see today how yogic science sees or explains or explores into this principle of non-duality. Sharma ji, aaj hum non-duality pe baat karte hain, jo jisko advait mat bola jata hai. To ye advait mat योगिक साइंस के हिसाब से क्या है? अद्वैत एक शब्द है जो
ये जाहिर करता है कि इसके जैसा अद्वैत का मतलब होता है कि इसके जैसा और कोई नहीं, उसे अद्वैत कहते हैं। और जहाँ द्वैत की बात आती है वहाँ पर द्वैत को तो अनेक प्रकार या नाना प्रकार कहा जाता है। अद्वैत का मतलब है कि इसके जैसा कोई नहीं है। तो योगिक साइंस हमारा विज्ञान, आध्यात्मिक विज्ञान ये कह रहा है कि जो अद्वैत है वो द्वैत में कैसे है, और अद्वैत जो है उसके जैसा कोई नहीं है ये कैसे हो सकता है कि उसके जैसा कोई नहीं है। तो अद्वैत की स्थिति जो कही गई है वो योगिक साइंस में वो ये चीज़ है कि इस ब्रह्मांड, कंप्लीट ब्रह्मांड के अंदर जो नाना प्रकार ब्रह्मांड है, इस नाना प्रकार ब्रह्मांड में हर चीज़ जो बन रही है और बिगड़ रही है और जो स्थित है और जिसका, चाहे वो साकार है निराकार है चाहे वो आकार में है, सभी स्थिति में वो तीन प्रिंसिपल, जो थ्री प्रिंसिपल हैं अद्वैत, जिनके आधार पर ये तीनों साकार निराकार और आकार ये तीनों परिवर्तन हो रहे हैं, उसके आधार पर उसे हम अद्वैत कहते हैं। योगिक साइंस उसे अद्वैत बता रही है कि वो जो तीन प्रिंसिपल हैं तो उनको हम तीनों को मिला करके एक अद्वैत की स्थिति में है कि इन तीनों जैसा और कोई नहीं है, क्योंकि ये तीन जो प्रिंसिपल हैं आत्मा परमात्मा जीवात्मा ये तीनों एक आधारित हैं और इनके ऊपर जो साकार निराकार और आकार जो परिवर्तन हो रहे हैं नाना प्रकार हो रहे हैं, चाहे वो बन रहे हैं बिगड़ रहे हैं बदल रहे हैं कुछ भी हो रहे हैं स्थित हैं उनका नाश हो रहा है कुछ भी हो रहा है, तो वो हर स्थिति में ये अद्वैत जो है तीनों तीन प्रिंसिपल ये उनके बेस हैं, ये तीनों कार्यरत हैं, इसीलिए इसीलिए इस पर द्वैत में भी ये क्रिया हो रही है। सर भाई आपके कहने का मतलब ये है कि जो तीन सिद्धांत हैं जी, परमात्मा प्रकृति और जीवात्मा जी जी, जी। ये रियल हैं, ये रियल ठीक है, ये रियल। और सिर्फ यही हैं, इसके अलावा और कुछ है नहीं, नहीं उसके अलावा और कुछ, और जितनी भी रचना है जगत की ठीक है वो सब प्रोजेक्टेड है कल्पना में, कल्पना द्वैत द्वैत में है ठीक है। तो जहाँ से कल्पना स्टार्ट होती है प्रोजेक्शन स्टार्ट होता है ठीक है, तो वहाँ से बहुत सारी चीजें हैं, द्वैत है, नाना प्रकार की सृष्टि है, करता है सारी चीजें हैं, बहुत सारी चीजें है ना। मगर जो बेस में ये जो तीन मूल सिद्धांत हैं ठीक है, यहाँ मत नहीं, तीन में मत कोई नहीं, मत नहीं है, मगर वो जहाँ द्वैत आ जाता वहाँ अनेक लोग अनेक प्रकार के अनेक परिभाषा से अनेक उनकी भाषाएं करके अनेक तरीके से बताया गया, अनेक भाषाओं में और अनेक परिभाषा लगा करके उनको लोगों अलग अलग ढंग से समझा देते हैं, लोगों को ना तो कुछ समझ में आ रही होती ना लोग समझ में आ रहे थे, बस वाह वही हो रही होती। बाकी अद्वैत के बारे में जब कोई बात जब करता है तो ये तीन प्रिंसिपल हैं, ये अद्वैत हैं, ये अद्वैत हैं और वो जो नाना प्रकार है वो द्वैत है, तो उन आधार वही है, ये पूरे ब्रह्मांड की यही एक गणित है, ये तीनों कार्यरत हैं क्रिया कर रहे हैं, इसलिए द्वैत में भी लगातार क्रिया परिवर्तन हो रही है। तो ये एक अद्वैत की एक स्थिति ये है। दूसरी अद्वैत की स्थिति अगर हम योगिक साइंस से और गहराई में जा कर के देखें तो यहाँ पर जब तीन स्थिति ये जो हम जिन्हें अद्वैत कह रहे हैं, इन तीनों को देखने वाला एक जो दृष्टा है, जो हमने पहले भी बात करी, जो दृष्टा है वो जो देखने वाला है वो इस वक्त इनके साथ है, क्योंकि ये क्रिया कर रहे हैं और ये अद्वैत में भी क्रिया हो रही है और द्वैत में काल्पनिक क्रिया हो रही है। तो ये जो अद्वैत है तो अद्वैत में ये दृष्टा है, अद्वैत के अद्वैत में घुल मिला हुआ है, उसके दृष्टा जो उसके साथ है इस वक्त, तो ये उस पर ये उसका काम, इसका कुछ नहीं है, ये कोई भी आप कुछ भी करो उससे उसका कोई लेना देना नहीं, वो उसके साथ है, तो उसका ये काम उसका आपके काम के साथ वो है। मगर जब वो ऐसी भी स्थिति आती है परिवर्तन की जब आती है, तो वो जो परिवर्तन हो रहा होता उसमें बीच के एक ऐसा सिस्टम आ जाता है कि वो जो दृष्टा है वो उस स्थिति में उससे अलग हट जाता है, जब अलग हट जाता है तो दृष्टा हो जाता है और जब उसके साथ होता है तो उसके जैसा होता है। तो ये देखा जाए तो ये भी अद्वैत ही की स्थिति है, उस दृष्टा के लिए वो
द्वैत तीन जो स्थिति कार्यरत है इसलिए वो उसके लिए स्थिति बजा करके द्वैत में कहलाएगी, वो स्थिति उनके लिए हमारे अब आपके लिए समझाने के लिए नहीं, दृष्टा के लिए वो। हाँ वो दृष्टा के लिए, तो ये बहुत गहरी बात हो रही है इसलिए इस गहराई में ना जा करके आप द्वैत और अद्वैत वो पीछे की तरफ वापस मुड़ो और वापस मुड़ करके आप इस चीज़ को देखो कि संसार एक काल्पनिक परिकल्पना है उस अद्वैत की। तो वो अद्वैत यहाँ पर नाना प्रकार हो करके वो हर चीज में, हर कण में, हर जगह पे, हर अणुओं में, हर जीवाणु, हर परमाणु, हर अंडे में, हर जगह पे वही मौजूद है और उसी के आधार पर ये द्वैत में सब कुछ हो रहा है। और ये अद्वैत की परिभाषा अगर जो कोई बोलता है तो द्वैत में तो बहुत कुछ बताया जा सकता है, मगर अद्वैत में वही आदमी बताए जो अद्वैत को जानता है, अद्वैत को जिसने देखा है, अद्वैत को जिसने थोड़ा उसको जहन में, उसके दिमाग में ये चीज अनुभव में है, वही आदमी बताए तब अद्वैत की स्थिति सही आ सकती है। वरना अद्वैत की स्थिति जो परिभाषा के अनुसार आप लेंगे तो वो सही नहीं स्थिति बैठेगी और वो कहीं कहीं ये बात कटेगी। और जो लोग ये इस अद्वैत के बारे में बोलते हैं और जो लोग भी जैसे भी प्रवचन देते हैं, जो लोग सुनते हैं, वहाँ वो दोनों आदमी एक तरीके के गलत हैं, बोलने वाला भी गलत है और सुनने वाला भी गलत है, क्योंकि अद्वैत की स्थिति उसी की अनुभव वाले व्यक्ति के माध्यम से आनी चाहिए, उसकी परिभाषा, उसकी व्याख्या। तो वो अद्वैत की स्थिति जब थी तब थी, मगर अब उसकी व्याख्या की जा रही है तो व्याख्या उसी के अनुसार होनी चाहिए, तब अद्वैत की स्थिति स्पष्ट हो पाएगी, क्लियर हो पाएगी। ये अद्वैत की स्थिति इतनी आसान नहीं है जितनी आसानी से अद्वैत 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 कहकर के परिभाषित किया जा रहा है, ये गलत तरीका है, ये बताने का इनका सिस्टम गलत है और सुनने का भी उनका सिस्टम गलत है। अद्वैत की स्थिति एक अद्भुत स्थिति है और वो अद्वैत को मतलब उसके जैसा कोई नहीं, ये वहाँ कहीं नहीं अद्वैत में ये कहा गया कि वो एक है, ये नहीं कहा गया कि अद्वैत एक ही है, एक रहेगा तो दूसरा होएगा, अद्वैत रहेगा तो अद्वैत की स्थिति वहाँ तीन कही गई, मगर वो तीन जो प्रिंसिपल हैं वो उसके जैसा कोई नहीं। तो वो क्योंकि वो तीनों मिलकर के क्रिया कर रहे हैं, जो क्रिया कर रहे हैं वो एक बनाने की क्रिया है, वो हम पहले भी बता चुके अद्वैत के बारे में। तो ये अद्वैत की स्थिति यहाँ पे इस तरीके से योगिक साइंस के माध्यम से ये अद्वैत की स्थिति का वर्णन किया गया है और इसमें उदाहरण हमने कोई नहीं अभी दिया, इसलिए क्योंकि इसमें उदाहरण बहुत सारे दिए जा सकते हैं। अद्वैत को आप संक्षेप में समझ लो, बस इतना ही काफ़ी है। Okay, let me briefly explain what Sarmaji has just said. Now, according to yogic science, whatever is there in the whole existence, it is made up of three principles. Okay, the consciousness, the energy of consciousness, the prakriti and jivatmas. That's all. This is the real situation. Okay, in everywhere, in every situation, in every kind of existence, these are the three principles. Now, the person who realizes this fact that there is nothing real beyond these three principles, this is the state of non-duality. Means there is nothing like, or there is no second version of these three principles. ठीक है शर्मा जी, तीन सिद्धांत हैं, इसका दूसरा वर्जन नहीं है, नहीं इसका दूसरा वर्जन वो एक है, एक ही। सो दिस थ्री थिंग्स टुगेदर वी कैन से अ सिस्टम, ओके, एंड इट इज ओनली वन, एंड दिस इज द स्टेट ऑफ नॉन ड्युअलिटी, एंड दिस वन व्हेन इट इज प्रोजेक्टेड और नॉट इट इज प्रोजेक्टेड, व्हेन देयर इज अ प्रोजेक्शन ऑफ सम काइंड एंड द होल कॉस्मोस, द होल एग्जिस्टेंस अपीयर्स आउट ऑफ इट, राइट। सो दिस इज the existence in appearance only, not the real cosmos, not the real existence, right? So as we have already said in the previous episodes that the whole cosmos is, the whole existence is unreal, because this is the projection of the real, and real is only one, because in real, in reality, there are three principles working: consciousness, prakriti and jivatmas, right? So this is the state of non-duality or the Advaita Siddhanta.
okay, beyond it, whatever we are thinking, whatever we are saying, okay, it is just the people are talking about non-duality out of ignorance only, right? So if we somehow we realize the reality of these three principles, then we can be in the state of non-duality or advaita. Thank you very much.